एक ऐसी घाटी जहां पर हर साल हजारों बर्ड्स करते हैं सुसाइड। आप सभी ने इंसानों का सुसाइड करना तो सुना ही होगा। क्या कभी आपने सुना है कि बर्ड्स भी सुसाइड करते हैं? जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ आसाम के डिमा हासाओ जिले में स्थित जाटिंगा घाटी की, जिसमें हर साल हजारों बर्ड्स करते हैं सुसाइड। हर साल सितंबर के महीने में जाटिंगा घाटी में करीब 30 से 40 बर्ड्स की प्रजातियां यहाँ पर सुसाइड करती है। ऐसा एक या दो नहीं बल्कि हजारों बर्ड्स करती है। लेकिन आम दिनों में ऐसा नहीं होता। जाटिंगा घाटी में बर्ड्स तेजी से उड़ते हैं और किसी बड़े पेड़ से या किसी बड़े चट्टान से टकराते हैं, जिनसे उनकी डेथ हो जाती है। अजीब बात तो यह है कि ये बर्ड्स शाम के 7 से लेकर रात 10 बजे के बीच में ही ऐसा करते हैं। कई साइंटिस्ट इस घटना पर रिसर्च कर चुके, लेकिन आज तक इसका स्ट्रॉन्ग रीजन नहीं बता सके। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए।